हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम दिलीप है। मेरे ऑल बेस्ट टेक्निकल चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे एम्पलीफायर फ्रेंड्स। ये पूरी हमारी डेट एम्पलीफायर है फ्रेंड्स, और ये यानी कि इसमें लाइट वगैरह फ्रेंड्स आती है, लेकिन क्या है फ्रेंड्स इसमें दिक्कत, वो हम आपको इसको खोल के दिखाएंगे और आपको दिखाएंगे फ्रेंड्स किस तरह की इसकी हालत है फ्रेंड्स। चलिए इसको हम ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। देख सकते हो इस तरीके से आपको दिख रहा होगा थोड़ा फ्रेंड्स। हम इसकी जूमिंग कर देते हैं और आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, इसकी जो डोरी वगैरह है फ्रेंड्स चूहों ने कतर दी है, और फ्रेंड्स इसकी जो प्लेट है इस तरीके से लगी हुई है। और फ्रेंड्स इसमें आप देख सकते हो 7880 इसकी नीचे लगी हुई है, और ये ट्रांसफार्मर की फ्रेंड्स पूरी डोरी है जो चूहों ने कतर दी है। और फ्रेंड्स ये ट्रांसफार्मर पूरा ही ख़राब है। ओके, ये जला हुआ है अंदर से फ्रेंड्स। इसको हम नया डालेंगे, तो फ्रेंड्स इसको पहले हम निकालेंगे। और इस प्लेट में फ्रेंड्स ये भी प्रॉब्लम है कि फ्रेंड्स है कि ये बस्ट नहीं है, यानी कि इसमें ऑडियो नहीं आता है। तो फ्रेंड्स वो भी हम चेक करेंगे। तो पहला स्टेप तो फ्रेंड्स इसका ट्रांसफार्मर हम इसमें न्यू डालेंगे, और ये हमने फ्रेंड्स ट्रांसफार्मर को निकाल लिया है, देख सकते हो इस तरीके से। और आपको दिखा देते हैं, देख सकते हो इस तरीके से इसकी डोरी वगैरह कतरी हुई है। और फ्रेंड्स ये हमने मीटर से चेक किया इसे, तो ये कोई रीडिंग नहीं दे रहा है। चलिए फ्रेंड्स अब इसको हम देखते हैं कि इसमें जो है 78 यानी कि जो 7808 की आशी लगी होती है फ्रेंड्स, उसमें हमारा 12 वोल्ट आता है नहीं आता। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। देख सकते हो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स, देख सकते हो ये वाला यानी कि ग्राउंड है हमारा, जो आपका यानी कि नट वगैरह कसे हुए हैं वहाँ से देख सकते हो वो जो लेन कड़ी हुई है वो हमारा ग्राउंड है। और ग्राउंड पे हमने यानी कि 7808 का ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया है। और फ्रेंड्स जो 12 वोल्ट होता है 7808 पे वो भी हमने दे दिया। ओके, अब फ्रेंड्स हम इसमें देंगे सप्लाई और चेक करेंगे फ्रेंड्स कि इसमें है जो यानी कि अपना ट्रांसफार्मर लगा के फ्रेंड्स चेक करेंगे सप्लाई आती है या नहीं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देख सकते हो इस तरीके से हमने यानी कि ब्लूटूथ के वायर को जोड़ दिया है। देख सकते हो ये हमारा यानी कि 5 वोल्ट 7808 से इस तरीके से इसमें गया हुआ है, और ऑडियो भी जुड़ दिया है। अब हमें ये देखना है कि फ्रेंड्स इसमें जो हमारा यानी कि ये ऑडियो की आशी है फ्रेंड्स, ये क्या वाला चारा सही है या नहीं है। तो चलिए हम अब ट्रांसफार्मर को जोड़ते हैं और चेक करते हैं फ्रेंड्स, इसमें यानी कि साउंड वगैरह लगा के चेक करते हैं कि ये आशी सही है या नहीं है। अगर ये आशी ख़राब हुई तो फ्रेंड्स इससे भी चेंज करेंगे। चलिए इसे हम जोड़ लेते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमने यानी कि साउंड के वायर भी जोड़ दिए हैं, और साउंड भी रख दिया है, और ट्रांसफार्मर भी जोड़ दिया है। अब फ्रेंड्स हम इसको जोड़ते हैं सप्लाई में और चेक करते हैं कि इसमें यानी कि ऑडियो आता है या नहीं आता है, कि इसकी आशी वास्तव में ख़राब है फ्रेंड्स। तो देखिए हमने इसको सप्लाई दे दी है फ्रेंड्स। देखिए ऐसे पे चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा जो है साउंड पन्ना आ रहा है फ्रेंड्स, यहीं पे हम चेक कर लेते हैं। देख सकते हो यहाँ पे लगा के यहाँ पे भी भरना आ रहा है फ्रेंड्स, और हम इसमें फ्रेंड्स FM लगा देते हैं। चलिए FM को हमने फ्रेंड्स इसमें लगा दिया है, और अब ये चल रहेगा। इसकी आवाज़ भी खोल देते हैं। चलिए और देखते हैं कि इसकी जो आवाज़ है वो सही है या नहीं है। ऐसे चेक करेंगे फ्रेंड्स, देख सकते हो कोई भी नहीं है सही फ्रेंड्स, इसको चेक करेंगे फ्रेंड्स, यानी कि ये आशी ये भी सही नहीं है फ्रेंड्स। ओके, देख सकते हो इस तरीके से सिर्फ फ्रेंड्स हमिंग की प्रॉब्लम आ रही है और कुछ भी नहीं। इस पे फ्रेंड्स वही भी नहीं आ रही है, इस पे हमिंग की इस पे नहीं आ रही है। तो फ्रेंड्स चलिए अब आशी ख़राब है इसकी, तो इसको साउंड को रख देते हैं और आशी को चेंज करके दिखाते हैं आपको कि आशी है जो वास्तव में ख़राब है या नहीं है। तो देखिए इसको हम पकड़ते हैं और देखते हैं। तो ये है जो हमारी हीटिंग बहुत ही गर्म हो रही है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे हम निकालते हैं आईसी को। तो फ्रेंड्स आईसी को निकालने के लिए आपको पहले यानी कि इसके यानी कि स्क्रू को ढीला करना होगा। देखिए इस तरीके से हम आपको बताते हैं फ्रेंड्स। तो ये जो पत्ती लगी हुई है इसको निकालना पड़ेगा। तो चलिए इसे खोल लेते हैं, इनका बोल्ट भी निकाल देंगे, देख सकते इस तरीके से। और इस तरीके से फ्रेंड्स हमने इसको निकाल दिया है। आप देख सकते हो ये हमारी आशी है इस तरीके से। तो इनको निकालना है, नई आशी को डालना है। चलिए फ्रेंड्स निकालते हैं और नई आशी को डालते हैं। पहले हम ये जो हमारा प्लस का तार जुड़ा हुआ है इसको हम निकाल लेंगे, जो हमारा यानी कि ब्लूटूथ से 7808 में जुड़ा हुआ था फ्रेंड्स ये वाला तार।
तो इसको निकालना है पहले। तो चलिए इसको हमने निकाल लिया है इस तरीके से, इसको भी निकाल देंगे क्योंकि फ्रेंड्स ये हमारे छोटे से तार हैं जो 7880 में जुड़े हुए थे। और इतना करने के बाद फ्रेंड्स इसको ऊपर लेंगे, देख सकते हो ये है वो हमारी आईसी इस तरीके से। और इसको आपको ऊपर की ओर उठाना है इस तरीके से और फ्रेंड्स आपको इसको तोड़ देना है। ओके चलिए हम इसे तोड़ देते हैं इस तरीके से, हम ऐसा तोड़ रहे हैं इसी तरीके से आपको तोड़ देना है। इससे क्या होगा कि जो आईसी है आपकी वो अच्छे तरीके से यानी कि निकल जाएगी। ये आपकी जो जंप यानी कि टूटने का डर होता है, यानी कि जंपर यानी कि जो नीचे इसके वायर लगे होते हैं ये टूटने का डर होता है। फ्रेंड्स ये टूटेगा नहीं, इसलिए इसे आपको अच्छे तरीके से निकालना है। ओके चलिए इस तरीके से हम दोनों आईसी को तोड़ देते हैं और निकालते हैं। और अब ये भी बताएंगे फ्रेंड्स कि ये आईसी है जो ओरिजिनल है या डुप्लीकेट, वो भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। फ्रेंड्स देखिए हमने दोनों आईसी को तोड़ दिया है और आप देख सकते हो कहाँ पे ख़राब है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो ये हमारी इस तरीके से यानी कि फ्रेंड्स चिटकी हुई हैं, आप देख सकते हो इस तरीके से। यहाँ से ये फटी हुई है, यहाँ से ये भी फटी हुई है। तो ये दोनों आईसी फ्रेंड्स हमारी क्या है ख़राब हो चुकी हैं। और आपको दिखाते हैं कि फ्रेंड्स ये आईसी है जो ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है। तो इसके लिए आपको फ्रेंड्स चुम्बक चाहिए, तो चुम्बक हम चलिए लाते हैं और दिखाते हैं फ्रेंड्स आपको। फ्रेंड्स हमारे पास ये है चुम्बक और देख सकते हो इसको हम चिपका देते हैं। ये हमारी है जो इस तरीके से चिपक रही है फ्रेंड्स। ये हमारी एल यानी कि फ्रेंड्स से आईसी है जो हमारी यानी कि एल्युमिनियम की है, यानी कि आप जानते हो फ्रेंड्स जो लोहा होता है उसकी आईसी है, ये कॉपर की आईसी नहीं है। तो इसको भी देख लेते हैं। ये भी फ्रेंड्स इस तरीके से हमारी है जो इसमें चिपक रही है फ्रेंड्स। और आप तो देख सकते हो फ्रेंड्स एन आईसी की दशा किस तरीके से हुई है, आपको दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स ये दोनों आईसी है जो ख़राब हो चुकी हैं और इसमें फ्रेंड्स हम आपको ओरिजिनल आईसी डाल के दिखाएंगे, तो वो हम आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स चलिए। तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये हमारी न्यू आईसी है जो फ्रेंड्स ओरिजिनल आईसी है। हम भी कभी भी फ्रेंड्स इसमें डुप्लीकेट आईसी को नहीं डालते हैं। एक कॉपर से फ्रेंड्स रिमांड हुई आईसी है और ओरिजिनल है, इसकी भी पहचान हम आपको करा देते हैं इस तरीके से। तो इसके जो हमारे टेढ़े हो चुके हैं नखा इनको सीधा कर लेते हैं और आपको इसकी पहचान करके दिखाते। देखिए ये कॉपर की आईसी है, ये कभी भी नहीं चिपकेगी चुम्बक में, आपको दिखा देते हैं देख सकते हो। देखिए आपको यानी कि सच्चाई के लिए हम आपको दिखा दें ये हमारी आईसी है और इसमें लगाएंगे तो देख सकते हो ये नहीं चिपकती है इस तरीके से देखिए। और फ्रेंड्स ये हमारी डुप्लीकेट आईसी है, ये वाली यहाँ पे ये दोनों हैं जो ये नीचे रखी हुई हैं फ्रेंड्स, ये डुप्लीकेट आईसी है। इसको देखिए ये चिपक गई है फ्रेंड्स और इसको देखिए ये हमारी ओरिजिनल आईसी है, ये नहीं चिपक रही है, देख सकते हो इस तरीके से। देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स यानी कि ये दोनों जो डुप्लीकेट आईसी इस तरीके से चिपक जाती हैं और हमारी जो ओरिजिनल फ्रेंड्स आईसी है वो नहीं चिपकती क्योंकि ये कॉपर में होती है फ्रेंड्स और ये ओरिजिनल आईसी होती है। इसी तरीके से हमारे पास ये दोनों आईसी हैं। तो फ्रेंड्स इसको हम इसमें डालते हैं और आपको दिखाते हैं कि फ्रेंड्स किस तरीके से पहले इसको यानी कि ये दोनों डालने के लिए फ्रेंड्स आपको यानी कि इनको निकालना पड़ेगा। ये जो जंपर वायर लगे हुए हैं यहाँ पे इसको निकालना पड़ेगा। तो चलिए हम आपको एक ट्रिक बताते हैं निकालने की, बहुत सरल ट्रिक है फ्रेंड्स, आप देखिएगा वीडियो पूरा फुल तभी आपको पता चलेगा। चलिए हम इनको निकालते हैं। तो फ्रेंड्स इसे निकालने के लिए आपको यानी कि ये वाला पेस्ट चाहिए और इस पेस्ट को इस तरीके से लेके फ्रेंड्स आपको यानी कि इन जो नखे कड़े हुए हैं आईसी के इस तरीके से इसमें लगा दीजिएगा पूरा ही पेस्ट। ओके थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से आपको पूरे ही पेस्ट को लगा देना है और आपको इस तरीके से निकालना है इनका, ये देख सकते हो इस तरीके से आपको निकालते आना है और ये आराम से आपका यानी कि ये है जो निकल जाएगा और आपको परेशानी भी नहीं होगी और आपके हैं जो पेंट वगैरह भी नहीं निकलेंगे फ्रेंड्स। तो यही एक अच्छा उपाय है निकालने के लिए, देख सकते हो किस तरीके से है जो हम इन्हें निकालते हैं फ्रेंड्स। आपको देख सकते हो आप इस तरीके से आप भी निकाल सकते हो अच्छी तरीके से। तो फ्रेंड्स इसके जो पेंट हैं वो उखड़े नहीं आपके और जो आईसी है फ्रेंड्स वो अच्छे तरह ऊपर से वर्क करे। तो इस तरीके से देखिए जिस तरीके से हम भी निकाल रहे हैं उसी तरीके से आपको भी निकालना है। ओके तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप जब निकालोगे तो देखिए
आपका यानी कि आसानी से फ्रेंड्स ये निकल जाएगा। ऐसा फ्रेंड्स ये आपको दिखा रहे हैं, इसीलिए कि आप फ्रेंड्स अगर वीडियो हमारा देख रहे हो तो आईसी को निकालना अच्छे से किस तरीके से निकालते हैं वो हम आपको बता रहे हैं फ्रेंड्स। ओके, और कुछ भी नहीं करें, अगर आपको निकालना आता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है फ्रेंड्स, आप निकाल सकते हो। और देख सकते हो इस तरीके से हमने इनको यानी कि साफ करके कर दिया है। इनका सोल्डिंग इस तरीके से हटा देते हैं। और तो देखिए कितना इजी है फ्रेंड्स आईसी को निकालना और उसके जो यानी कि पेंट होते हैं उनको हटाना। तो आप देख ही रहे होंगे फ्रेंड्स कि हमने किस तरीके से निकाले हैं पूरे पेंट, इससे जो लगे हुए थे फ्रेंड्स इसमें जो हमारे यानी कि चलिए और एक आध दो लगे होंगे तो फ्रेंड्स उनको भी निकाल देते हैं। तो आपको इसी तरीके से फ्रेंड्स निकालना है। ओके, और कुछ भी इसमें नहीं लगना है निकालने के लिए, आपको सर वैसा ही करना इस तरीके से हम कर रहे हैं फ्रेंड्स। ओके, तो अब इसका है जो इस तरीके से आपको एक बार और पेस्ट लेना है और इसमें इस तरीके से लगा देना है और फिर से इसका है जो शोल्डर से इस तरीके से हटा देना है। ओके, इस तरीके से देख सकते हो। अब इसे ब्रश से इस तरीके से साफ़ करना है और देखना है कोई भी जो पेंट है वो आपके यानी कि मुद्दे तो नहीं है फ्रेंड्स। चलिए हम आपको जूम करके दिखा देते हैं, देख सकते हो इस तरीके से हमारे यानी कि जो भी यानी कि शोल्डर है यानी कि फ्रेंड से जुड़ा हुआ है आराम से निकल जाता है। देखिए इस तरीके से। तो आपको ये ट्रिक कैसी लगी ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। चलिए अब आईसी को इसमें हम फिट करते हैं। एक आईसी को इस तरीके से डालेंगे फ्रेंड्स, जो हमारी इस तरीके से आईसी डलेगी और इसमें अच्छी तरीके से आपको छेद में वगैरह में बैठा देना है। देखिए जब आप अच्छी तरीके से कोई भी काम करोगे तो आपको लगना चाहिए कि हाँ जो आईसी है वो आप अच्छी तरीके से फिर ऊपर तरीके से डाल रहे हो फ्रेंड्स इसमें। ओके, देख सकते हो इस तरीके से हम इसमें हटा देते हैं। तो ये फंस गई है फ्रेंड्स। अब इसको हम छोटा सा जूम कर देते हैं आपको दिखाने के लिए इस तरीके से फ्रेंड्स। और अब हम इसको टेढ़ा करेंगे किस तरीके से वो भी हम आपको बताने वाले हैं। देखिए इस तरीके से पहले तो आपको ऐसा करना है थोड़ा, और ऐसा करने के बाद आपको थोड़ा और ऊपर उठाना है इसको और थोड़ा एक सा आपको आईसी को पकड़ के जिस तरीके से बैठी हुई थी आईसी उसी तरीके से आपको यानी कि बैठाना है उसको। ये छेद वगैरह दिख रहे हैं आपको, यानी कि जिस तरीके से हमारी आईसी इसमें लगी हुई थी फ्रेंड्स उसी तरीके से आपको इसमें बैठाना है। तो देख सकते हो जिस तरीके से हम बैठा रहे हैं उस तरीके से आपको इसको बैठाना होगा। देख सकते हो ये हमारी आईसी है वो बैठ चुकी है और इसके ये सोल्डिंग है, हम आप इसकी सोल्डिंग कर देते हैं। खैर चलिए, तो आपको एक साइड से कहीं से भी आपको इसकी सोल्डिंग कर देनी है, वो भी हम आपको दिखाने वाले हैं इस तरीके से। देख सकते हो ये हमारा है टांगा और ये है पहिया। अब इससे हम सोल्डिंग करते हैं, इस तरीके से इसकी सोल्डिंग करनी है फ्रेंड्स, देख सकते हो। और ये
जिस तरीके से आप सोल्डिंग करोगे फ्रेंड्स मजबूती से आपको इसकी सोल्डिंग करनी है। ओके, जितनी मजबूती से फ्रेंड्स आप काम करोगे उतनी ही मजबूती से यानी कि आपका जो काम है अच्छे से होगा और आप अच्छे से कर पाओगे। ओके, तो ये कोई भी काम हो फ्रेंड्स, अगर आप ईमानदारी से करते हो अच्छी तरीके से तो वो काम सफल ज़रूर होता है फ्रेंड्स। ओके, तो आपको यही सब गौर करना है फ्रेंड्स और अच्छे से कोई भी काम हो फ्रेंड्स अच्छे से करना है। जैसे तो इस तरीके से हमारा है जो इसमें आके हम रख देते हैं फ्रेंड्स। और ये थोड़ा हमारा पतला शोल्डर है फ्रेंड्स, तो इसलिए बड़ा रहा है। चलिए इस तरीके से देख सकते हो। खाली तो देखिए फ्रेंड्स, हम आपको थोड़ा ऊपर उठा के दिखा देते हैं किस तरीके से हमने इसको डाला है। पहले तो हम फ्रेंड्स इसको सफाई कर देंगे क्योंकि इसमें हमने पेस्ट वगैरह लगाया हुआ था। अब आपको दिखाते हैं जिस तरीके से फ्रेंड्स मशीन से डलती है आईसी, उसी तरीके से हमने भी इसमें आईसी को डाला है। आप देख सकते हो कोई भी पेंट हो फ्रेंड्स आपको दोबारा से सोल्ड कर देना है। हमें एक पेंट दिखा रहा है जो हमारा पूरा प्रॉपर सोल्ड नहीं हुआ है, तो इसे हम पूरा प्रॉपर सोल्ड करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि एक भी पेंट है जो आपका रहना नहीं चाहिए। अब आप देख लीजिएगा फ्रेंड्स किस तरीके से हमने इसकी है जो आईसी को बिल्कुल वैसे ही डाला है जो फ्रेंड्स से मशीन के द्वारा डालती है। ओके, तो इस तरीके से आप इसकी आईसी को निकाल के इसमें डाल सकते हो फ्रेंड्स। ओके, तो ये आईसी की होगी फ्रेंड्स। अब इसके हम निकाल लेते हैं और आईसी को डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स हमने एक आईसी को डाल के और निकाल के दिखा दिया है फ्रेंड्स। तो आप इसी प्रकार से दूसरी आईसी को भी डालना है। देख सकते हो जिस प्रकार से हमने इसको डाला हुआ है उसी प्रकार से आपको दूसरी आईसी को डालना है। तो फ्रेंड्स अगर हम दूसरी आईसी डाल के दिखाएंगे तो वीडियो हमारा लंबा हो जाएगा, इसलिए फ्रेंड्स हम डाल के अभी दिखाते हैं आपको। ओके, देख सकते हो फ्रेंड्स हमने इसको भी डाल दिया है, यानी कि जो हमारी आईसी थी दूसरी वाली फ्रेंड्स हमने इसको भी पूरी अच्छी तरीके से डाल दिया और अच्छी तरीके से फ्रेंड्स इसकी सोल्डिंग भी हमने कर दी है। और आप देखना ये है फ्रेंड्स कि अब ये हमारी ऑडियो देती है या नहीं देती है। तो हमने इनकी दोनों आईसी को अच्छी तरीके से फ्रेंड्स डाल दिया। ओके, अब हम इसकी जो पत्ती है फ्रेंड्स, एक तो आपको देखना चाहिए कि जब भी ऐसी वाली पत्ती लगी होती है एक पतली वाली फ्रेंड्स, तो आप जान लीजिएगा फ्रेंड्स कि ये है जो लोकल हमारे, तो ये थोड़ा मजबूत रहेगा, टूटेगा नहीं। तो इन दोनों को हम छील लेते हैं फ्रेंड्स और छीलने के बाद इसमें पेस्ट लगाएंगे। फ्रेंड्स इस तरीके से आप इसमें पेस्ट लगा लीजिएगा और पेस्ट लगाने के बाद थोड़ी सोल्डिंग लेनी होगी आपको। इस तरीके से देखिए, इस तरीके से थोड़ी सोल्डिंग ले लीजिएगा और इन तारों पे अच्छी तरीके से आप फ्रेंड्स इसको सोल्ड कर दीजिएगा, क्योंकि जब सोल्ड हो जाएंगे फ्रेंड्स तो अच्छे तरीके से हमारे इसमें है जो लग जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी फ्रेंड्स। तो इसको हम निकाल लेते हैं और फ्रेंड्स इसको हम जोड़ देते हैं इस तरीके से। थोड़ी सोल्डिंग लेनी पड़ेगी हमें फ्रेंड्स इसमें, तभी हमारा है जो अच्छी तरीके से जुड़ पाएगा फ्रेंड्स वायर। तो देख सकते हो इसको जोड़ दिया है हमने फ्रेंड्स। अब हमारा दूसरा रह चुका है, अब इसको भी हम फ्रेंड्स जोड़ लेते हैं। चलिए इस तरीके से देखिए, तो फ्रेंड्स ये दोनों कनेक्ट हो चुके हैं। और फ्रेंड्स अब चेक करना है एक कि ये है जो हमारा ऑडियो देता है या नहीं देता है फ्रेंड्स। तो हमने इसके ऐसी डब्लू यानी कि बल्ब दी है फ्रेंड्स, हटा दिए हैं फ्रेंड्स और इसमें कुछ भी नहीं है। इस तरीके से हम घुमा लेते हैं और चलिए इसे सप्लाई देते हैं। तो पहले फ्रेंड्स हम ट्रांसफार्मर की वायर को जोड़ लेते हैं इस तरीके से। देखिए आपको दिखा दें, ट्रांसफार्मर की वायर को जोड़ते हैं और जोड़ने के बाद फ्रेंड्स हम इसमें साउंड को भी फ्रेंड्स कनेक्ट कर देते हैं।
इस तरीके से फ्रेंड्स ये हमारा यानी कि काम कर रहा है। चलिए आपको और सुना देते हैं थोड़ा। ओके, तो ये हमारा बिल्कुल सही हो चुका है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो फ्रेंड्स। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स, टेक केयर।